कांग्रेस ने पीर के रोज बीजेपी की तनकीद करते हुए कहा है कि 1952 के बाद से कर्नाटक और मुल्क दोनों में पहली बार रियासती असेंबली और पार्लियामेंट का इजलास असल ऑपोजिशन के बगैर शुरू होगा, क्योंकि भगवा पार्टी जब जीतती है तो जोर और शोर से बोलती है और जब हारती है तो टूट जाती है और लड़खड़ा जाती है। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने बीजेपी को हदफ तनकीद बनाते हुए ट्वीट किया कि कर्नाटक असेंबली का बजट इजलास आज से शुरू हो रहा। 1952 के बाद पहली बार रियासत और मुल्क में भी इजलास अहम ऑपोजिशन के बगैर शुरू हुआ। उनका ये तबसरा पीर से शुरू हो रहे कर्नाटक असेंबली इजलास और 20 जुलाई से शुरू हो रहे पार्लियामेंट के मॉनसून इजलास के दरमियान आया है। हाल ही में इख्तिताम पजीर असेंबली इंतखाब में हारने वाली बीजेपी ने अभी तक रियासती असेंबली में अपने ऑपोजिशन लीडर का ऐलान नहीं किया।